मेरे प्रिय बच्चे, मैं आज तुम्हारे लिए एक महत्वपूर्ण संदेश लेकर आया हूँ। यह संदेश सुनना तुम्हारे लिए बहुत ज़रूरी है, इसलिए इसे पूरा सुनना मेरे प्रिय। मेरे बच्चे, मैं जानता हूँ कभी कभी इंसान इतना टूट जाता है कि वो खुद को पहचानना छोड़ देता है। उसे याद भी नहीं रहता कि वो पहले कितना खुश था, कितना हंसता था, कितनी बातें करता था। अब वो बस शांत रहता है, किसी से नज़र मिलाने से भी डरता है। वो धीरे धीरे हर जगह से दूर होता चला जाता है ताकि किसी को उसकी तकलीफ ना दिखे। लेकिन सच तो ये है कि उसे भी तड़प होती है, उसे भी प्रेम चाहिए होता है। बस अब वो बोल नहीं सकता, वो बोल नहीं पाता, कह नहीं पाता अपनी तकलीफ़ें। और ये चुप्पी ही सबसे गहरी चीख बन जाती है जो कोई नहीं सुनता। जब इंसान को अपने सबसे अपने लोग छोड़ चले जाते हैं ना, तो अंदर से कुछ हमेशा के लिए मर जाता है। फिर कोई फर्क नहीं पड़ता कि कौन साथ है और कौन नहीं, क्योंकि जिनके लिए हम सब कुछ थे, जब वही साथ छोड़ दें तो फिर बाकी दुनिया से उम्मीद रखना बेवकूफ़ी लगती है। अब वो इंसान किसी से नफरत भी नहीं करता, क्योंकि नफरत करने के लिए भी एहसास चाहिए होता है। और ऐसे लोग से पत्थर बन जाते हैं जिसमें ना दर्द बाहर दिखता है, ना खुशी अंदर महसूस होती है। और यही सबसे बड़ा अकेलापन होता है, जब तुम भीड़ में हो लेकिन फिर भी अंदर से बिल्कुल अकेले हो। और आजकल तुम ऐसा ही महसूस कर रहे हो, मैं जानता हूं। मेरे प्रिय, तुमने कभी ज्यादा नहीं मांगा था। बस कोई ऐसा इंसान जो तुम्हारा हाथ थामे और कहे, मैं हूं तुम्हारे साथ। लेकिन तुम्हें क्या मिला? वादे, झूठ, धोखा और अंत में अकेलापन। मेरे प्रिय, तुमने अपने टूटे हिस्सों से किसी को पूरा बनाने की कोशिश की, लेकिन बदले में तुम खुद ही बिखर गए। अब तुम रोते नहीं हो, क्योंकि अब तुम्हारी आंखों में आंसू ही नहीं बचे हैं। बस एक खालीपन है जो हर वक्त तुम्हें अंदर से खा रहा है। और अब अगर कोई तुम्हें प्रेम भी दे तो तुम यकीन नहीं कर पा रहे हो, क्योंकि जब तुम्हें सच्चे लोगों पर भरोसा करना था तब तुमने नहीं किया। तब तुमने एक झूठ पर भरोसा कर लिया और तुम्हारा जीवन बिखर गया। मेरे प्रिय, मेरे बच्चे, मैं जानता हूं इस समय तुम बहुत टूट गए हो, बहुत तकलीफ में हो। और तुमने किसी से इतना प्रेम कर लिया था कि तुम खुद को ही भूल गए। तुम्हें अपनी खुशी, अपनी पहचान, अपनी जरूरत कुछ भी याद ही नहीं रही। तुम उसी इंसान के इर्द गिर्द जीने लगे, उसकी एक मुस्कान में जी उठते थे और एक बेरुखी में पूरी तरह बिखर जाते थे। मेरे प्रिय, मेरे बच्चे, प्रेम जब इबादत बन जाए तो इंसान अपनी हदें तक भूल जाता है। और फिर जब वही इंसान छोड़कर चला जाए तो ऐसा लगता है जैसे सांसें चल रही हैं लेकिन जीवन खत्म हो चुका है। और सबसे बड़ा दर्द तब होता है जब वो इंसान जिसे तुमने अपना सब कुछ समझा, वो बिना किसी पछतावे के आगे बढ़ जाता है और तुम वहीं खड़े रह जाते हो, खुद को समेटते हुए, अपनी टूटी हुई रूह को चुप कराते हुए। ये टूटना बाहर से नहीं दिखता, लेकिन अंदर से इंसान हर दिन मरता है। मेरे प्रिय, जब कोई सच्चे दिल से प्रेम करता है तो वो धीरे धीरे खुद को उस इंसान के हिसाब से ढालने लगता है, अपनी पसंद बदलता है, अपनी जिंदगी का हर हिस्सा उसके मुताबिक जीने लगता है, सिर्फ इसलिए कि वो खुश रहे। लेकिन एक दिन जब वही इंसान कह देता है कि अब सब खत्म हो चुका है, अब आज से सब कुछ खत्म, तो मानो ऐसा लगता है जैसे हम खुद से ही पराये हो गए हैं। और उस समय हमें समझ नहीं आता कि
अब हमें जीना कैसे है, क्योंकि जीना तो हमने उसी के नाम से सीखा था। अब अकेले रहना, खुद से बात करना, खुद के लिए कुछ सोचना, ये सब बहुत अजनबी लगने लगता है। और तब जाकर हमें समझ आता है कि हमने प्रेम करते करते खुद को खो दिया और अब किसी और से नहीं, खुद से मिलने की जरूरत है मेरे प्रिय। इस संसार में सभी को लगता है कि हम ठीक हैं, क्योंकि हम हंसते हैं, बातें करते हैं, काम पर जाते हैं, लोगों से वैसे ही मिलते हैं जैसे हम पहले मिला करते थे। लेकिन किसी को क्या पता, हमारे अंदर एक ऐसा सूनापन है जो हर दिन हमारी आत्मा को थोड़ा थोड़ा करके खा रहा है। हम अकेले में रोते हैं, आईने से नजरें चुराते हैं और हर दिन एक नया चेहरा पहनकर बाहर निकलते हैं। लेकिन जब रात होती है और सब कुछ शांत हो जाता है, तब असली सच्चाई सामने आती है। हम टूट चुके होते हैं और किसी को फर्क नहीं पड़ता। और यही सबसे बड़ा अकेलापन होता है मेरे प्रिय, जब हम सबके बीच होते हुए भी अपने आप को बिल्कुल खोया हुआ महसूस करते हैं। मेरे बच्चे, वो तो आगे बढ़ गया, नई जिंदगी, नए लोग, नई हंसी में खो गया, लेकिन तुम तो वहीं खड़े हो आज भी। उस आखिरी बात, उस आखिरी मुलाकात, उस आखिरी वादे में उलझे हुए हो मेरे प्रिय। तुम समझ ही नहीं पा रहे हो कि जिसे तुमने पूरी सच्चाई से चाहा, वो इतनी आसानी से कैसे चला गया। लेकिन अब तुम्हें समझने की जरूरत है। और सबसे बुरी बात मेरे प्रिय, आज भी जब उसका नाम तुम्हारे सामने आता है तो तुम्हारी सांसें रुक जाती हैं। मेरे प्रिय, इतना प्रेम किसी से मत करो कि अपने आप को तुम खो दो। सबसे पहले अपने आप से प्रेम करो। मैं जानता हूं कि तुम कहते हो खुद से कि मैंने उसे भुला दिया है, लेकिन मैं जानता हूं तुम्हारा दिल अब भी उसके हर झूठ को याद करता है। तुमने उसे इतना चाहा है कि तुम खुद से ही प्रेम करना भूल गए हो। और हर कोई तुमसे कहता है मेरे प्रिय कि आगे बढ़ो, तो तुम्हें हंसी आती है, क्योंकि लोग नहीं जानते कि कुछ जख्म वक्त नहीं, बस खामोशी से जीना सिखा देते हैं। मेरे बच्चे, मैं जानता हूं तुम टूटे नहीं थे, बस हर बार थोड़ा थोड़ा खुद से दूर होते चले गए। जब कोई बात बिना समझे ठुकरा दी गई हो, जब हर कोशिश को तुम्हारे नाटक कहकर नजरअंदाज किया गया हो, तब तुमने सारी बातों को कहना बंद कर दिया। तुम अब भी वही हो, उतने ही सच्चे, उतने ही मासूम, लेकिन अब तुम्हारी आंखों में वो उम्मीद नहीं बची। अब तुम किसी से गिला नहीं करते, किसी से शिकायत नहीं करते, बस चुप रहते हो, क्योंकि अब तुम्हें धीरे धीरे समझ आ रहा है कि कुछ लोग सिर्फ तभी सुनते हैं जब तुम चिल्लाओ, और तुम अब चिल्लाना नहीं चाहते। अब तुम मुस्कुराते हो ताकि कोई पूछे नहीं तुमसे कि तुम कैसे हो, और अंदर से हर दिन एक सवाल गूंजता है कि क्या मैंने सच्चा होकर गुनाह कर दिया। मेरे प्रिय, कभी कभी कुछ वादे इतने मजबूत लगते हैं कि उन पर सवाल ही नहीं उठते। मैं कभी नहीं जाऊंगा, हमेशा साथ रहूंगा। जब कोई इन शब्दों को आंखों में देखकर कहता है तो हम उसे सच मान लेते हैं, लेकिन असली झटका तब लगता है जब वही इंसान सबसे पहले जाता है और पीछे छोड़ जाता है। मेरे प्रिय, सिर्फ यादें जिनमें आवाजें हैं पर इंसान नहीं, बातों का वजन है पर साथ नहीं। और सबसे ज़्यादा दर्द तो तब होता है जब हम आज भी उन बातों पर भरोसा कर रहे होते हैं जो कभी किसी के लिए सिर्फ एक टाइम पास था। हमने अपना सब कुछ दे दिया मेरे प्रिय, और बदले में तुम्हें क्या मिला? अकेलापन, वो भी उम्र भर का। मेरे बच्चे,
कब तक तुम स्वयं को इसी दलदल में ढकेलते रहोगे, खुद को तकलीफ देते रहोगे। अब आगे बढ़ो मेरे प्रिय, खुद को प्रेम करने का समय है, खुद को आगे बढ़ाने का समय है, संवारने का समय है। खुश रहो, कल्याण हो तुम्हारा। ओम नमः शिवाय। शुभ रात्रि मेरे प्रिय।